आखिर एक इंसान दूसरे इंसान को देखकर उबासी क्यों लेता है? मेरी तरह आपके भी ध्यान में अक्सर ये सवाल आया होगा। दोस्तों, असल में हमारा ब्रेन सबकॉन्शियसली दूसरे ब्रेन से भी कनेक्टेड होता है। दोस्तों, हमारे ब्रेन के अंदर एक स्पेशल किस्म के सेल होते हैं जिनका नाम मिरर न्यूरॉन्स होता है। दोस्तों, ये सेल ब्रेन को अपने आसपास के माहौल को कॉपी करने की सलाहियत देता है। यानी कि अगर हम किसी इंसान को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमारा ब्रेन भी हमारे माउथ को एक सिग्नल प्रोवाइड करता है। इन सिग्नल्स को सिमुलेशन सिग्नल्स भी कहा जाता है, जिसकी वजह से हमें ना चाहते हुए भी उबासी लेना पड़ जाती है। यकीनन इस वीडियो को देखकर ही अब तक 95.5% लोग उबासी ले चुके होंगे। अगर आपको नहीं यकीन तो कमेंट पढ़कर चेक कर सकते हैं।